तो सबसे पहले मैं एक ही नंबर का सर्किट निकालता हूँ और इस पर कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा, वापस लगा देता हूँ। फिर 3 नंबर का निकालूंगा मैं, मतलब 3 नंबर अपना जो 1 नंबर का सिस्टम था वो 3 नंबरों बिल्कुल काम कर रहा है, मतलब अपना सिस्टम सही है। अब मेरे नॉलेज से डायरेक्ट इसमें बिना टाइम ख़राब करे गियर उतारना चाहिए। अब आप क्या बोलते हैं उसके लिए जल्दी कमेंट कीजिए, क्योंकि 3 नंबर का सिस्टम 1 नंबर पे बिल्कुल काम नहीं कर रहा है और 1 नंबर का उस पर कर रहा है। दूसरी बात इसको दिखा दूँ, 1 नंबर पे करंट वगैरह सब आ रहा है। ये आवाज़ सुन रहा है टक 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 की, ये करंट आ रहा है, मतलब सप्लाई सिग्नल प्लस माइनस सब आ भी रहा है।